हेलो फ्रेंड्स, ये मेरे पास एक बाइक का हॉर्न है और बाइक के मैकेनिकों ने बोल दिया कि ये ठीक नहीं होता। पर मैं आपको यहाँ से दिखाना चाह रहा हूँ कि ऐसी कौन सी चीज़ जो दिल्ली ठीक ही नहीं होती। तो इस हॉर्न को मैं आप खुद ठीक करूँगा और ये बज नहीं रहा है, बिल्कुल शॉर्ट हो गया है और कह रहे हैं इसके अंदर मट्टी चली गई है, पता नहीं क्या चले गया, ऐसा बोल रहे हैं। तो कह रहे हैं ठीक नहीं होगा, चेंज होगा। तो आज मैं इसकी देखता हूँ उसमें ऐसा क्या है जो ख़राब हो गया। इस आज मैं खोल के दिखाता हूँ इसमें क्या है। इसमें ध्यान रखें, इसमें यहाँ पे साइड में पेच लगे होते हैं। सिर्फ ये देखो, ये बिल्कुल ही ख़राब हो गया है, पर मैं इसे ठीक करने की कोशिश करता हूँ आज। ये पेज खोल दिए हमने चारों, यहाँ से भी ये हमने पेज खोल दिए हैं। पेज हमने साइड में रख दिए। ये देखो, सिर्फ ये दिक्कत है इसके अंदर, काई आ रही है और क्या है, बस कुछ नहीं है। हमें इसी स्काई को हटाना है बस, और कुछ नहीं दिक्कत है इसके अंदर। हमें बस एक ब्रश से इसकी मट्टी साफ कर देनी है इसके अंदर की। और ये जो काई है ना, सिर्फ इसी को ही साफ करना है हमें बस। कोई प्लेट ही बचती है जहाँ तक कि मुझे लगता है ऐसा। ये मैं रेती से इसको घिस दे रहा हूँ। ये कितनी मट्टी उठ रही है। हाँ तो भाइयों देखो, मैंने इसको इतना तो साफ़ कर दिया पर पूरा साफ़ नहीं करा, फिर भी बहुत साफ़ कर दिया है। और ये तो पूरा भी लगा हुआ है, इसको भी साफ़ कर देते हैं ब्रश से। तो आइए, बस के अंदर कुछ तो है नहीं जो तार वार जो हमें जोड़नी है, बस एक स्टील की प्लेट ही है। हम इसको वापस चिपका देते हैं, शायद ऐसा था। ये हमने वापस चिपका दी इसको, प्लेट को। वापस हम इसको पैक कर रहे हैं। ये हमारे पेज चारों बिल्कुल टाइट कर देना इसको। हाँ तो भाइयों, ये हमने टाइट कर दिया, पूरा अच्छी तरीके से साफ कर दिया, बाकी ब्रश व्रश मार दिया। अब हम देखते हैं चलेगा कि नहीं चलेगा। ठीक है, अरे वाह, चल रहा है हॉर्न। पर एक चीज़ और हमें चेक करनी है इसमें, अगर सही नहीं चल रहा, ध्यान है यहाँ पे एक पेच और होता है, ये वाला। इसको आप थोड़ा टाइट करोगे और स्लो करोगे, बच गया।
हाँ तो भाई वही हॉर्न है जो बज नहीं रहा था। मैकेनिक कह रहे थे ठीक नहीं होगा, ये चेंज होगा। अभी हॉर्न मेरी बाइक पे दोबारा लगेगा। हाँ तो वीडियो लाइक करो और शेयर करो और सब्सक्राइब करो। बाय बाय, टाटा।